होंगे। आज मैं फिर एक नई वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। अगर आपकी गाड़ी में केम चेन का रोल आवाज़ कर रहा है, तो अगर आप उसे नहीं पढ़वा पा रहे हैं, वैसे तो नया पढ़ना चाहिए तो आवाज़ बंद आती है, अगर नहीं पढ़ पाते हो तो उसकी आवाज़ कैसे बंद करें? यहाँ पे ये रोलर लगा हुआ होता है अंदर इसके और ये बोल्ट है, तो बोल्ट पे क्या करना है, ये हल्के-हल्के रेती से स्पॉट डाल देने गड्ढे, हल्के-हल्के ये गड्ढे डाल देने, तो ये गड्ढे डालने के बाद फिर इसको इस तरीके से ऐसे लगा देना है। ये देखिए ऐसे करके। अब ये लगा दिए तो इसका ये लूज़पन जो होता है रोलर के अंदर वो टाइट हो जाएगा और इसकी आवाज़ बंद हो जाएगी और आवाज़ जब बंद हो जाएगी तो गाड़ी ठीक चलेगी। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू भाई, जय हिंद।